गाइस जब भी आप पिज़्ज़ा खाते हैं यहाँ पे सबसे पहले ये आपके पेट में गड़बड़ करता है। गड़बड़ होने की वजह होती है आपके मैदे के अंदर जो है यहाँ पे एनर्जी पैदा होती है और इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम पैदा होती हैं। और यहाँ से अगला आपका स्टेप है जी नेक्स्ट वो आपके आंतों के अंदर जाना। आंतों के अंदर जाने के बाद उससे पहले ये आपके दिल को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करता है, जिससे आपको दिल में दर्द होने लगती है और आपके दिमाग में भी काफ़ी ज़्यादा फीचर्स और न्यूरॉन्स को एक्टिव करता है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और आपके मसल्स को भी खिंचाव वगैरह होता है और आपको तकलीफ महसूस होने लगती है। आंतों के यहाँ पे अंदर देख सकते हैं बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया और वर्सेस का सबब बनता है और आपके सीने में जलन भी बहुत ज़्यादा होने लगती है। और इससे बहुत बड़ा हादसा यहाँ पे देखिए आपके मैदा के अंदर ये बहुत ज़्यादा अल्सर पैदा करने का सबब बनता है और आपके जिस्म पे काफ़ी ज़्यादा एलर्जीज जैसे कि आपको हर्निया वगैरह का भी सबब बनता है और आपके शुगर जो है ब्लड शुगर से वो भी ज़्यादा इंक्रीज़ करता है और आपके जिस्म पे बहुत ज़्यादा दाग बन सकते हैं। तो वीडियो लाइक शेयर कर दें, वीडियो